YouTube channel Sumant Digital English tutorial videos. Today we are going to study a poetry named The Fountain, penned by James Russell Lowell. 10th class UP board. So far as the poem is concerned, it's an inspiring poem. The poet suggests us to behave like a fountain in the life. Let's see what's there in the poem. The first stanza: into the sunshine full of the light, leaping and flashing from morn till night. A fountain has been described, how it looks like in the daylight. So into the sunshine during the day, दिन की अवधि में, a fountain is full of the light. फव्वारा प्रकाश से ओतप्रोत होता है. तो सूर्य की रोशनी में अर्थात दिन में फव्वारा फुल ऑफ द लाइट प्रकाश से ओतप्रोत होता है. लीपिंग एंड फ्लैशिंग, इट लीप्स एंड फ्लिकर्स, यह उछलता है. एंड फ्लिकर्स, चमकता है. फ्रॉम मॉर्न टिल नाइट, स्टार्टिंग फ्रॉम द मॉर्निंग अप टू लेट इन द नाइट. तो सवेरे से लेकर के शाम तक. तो फव्वारे के स्वरूप का दिन की अवधि में वर्णन करते हुए जेम्स रसेल लॉवेल कहते हैं कि दिन के प्रकाश में फव्वारा प्रकाश से ओतप्रोत रहता है, प्रकाश से पूरी तरह भरा रहता है और सवेरे से रात तक उछलते रहता है, चमकते रहता है. Let's see the second. Into the moonlight whiter than snow, waving so far like when winds blow. Into the moonlight. Into the moonlight means during the night. सीधी सी बात है. चांद की रोशनी तो रात में ही होगी. तो into the moonlight whiter than snow, फव्वारे के ऊपर जब चांद की चांदनी पड़ती है तो इट सीम्स वाइटर देन स्नो. तो यह हमें हिम से भी अधिक श्वेत दिखाई देता है. तो whenever we observe a fountain during the moonlight or during the night, it seems whiter than snow. जब हम किसी फव्वारे को चांद की रोशनी में देखते हैं, उजाली रात में देखते हैं, तो यह हमें हिम से भी अधिक श्वेत दिखाई देता है. Waving so far like when winds blow. When winds blow, जब पवनें चलती हैं, जब हवाएं बहती हैं, तो it waves like flower.
तो यह पुष्पों की भांति हिलता है। It sways to and fro as the flowers sway. तो रात के समय यह हिम से भी अधिक सफेद होता है और हवाओं के बहने पर when winds blow, जब हवाएं बहती हैं तो it waves like flowers, तो यह पुष्पों की भांति हिलता है। जिस तरह से हवा चलने पर फूल हिलते हैं, ठीक उसी तरह से हवाओं के चलने पर फवारा भी टू एंड फ्रो मोशन करता है, ऑसिलेट करता है। उसी तरह से फवारा भी हिलता है। हवाओं के चलने पर जिस तरह से फूल हिलते हैं, उसी तरह से हवाओं के चलने पर फवारा भी हिलता है। तो लेट्स सी द नेक्स्ट स्टैंजा। Into the starlight rushing in the spray, happy at midnight, happy by day. Into the starlight, it's also a scene of night. ये भी रात का ही दृश्य है। मूनलाइट उजाली रात का दृश्य है और स्टारलाइट अंधेरी रात का दृश्य है। अंधेरी रात में तारे तो टिमटिमाते हैं लेकिन चांद नजर नहीं आता। उजाली रात में चांद की रोशनी के आगे सितारों की रोशनी धूमिल हो जाती है। तो पहली स्थिति है डे लाइट, दूसरी स्थिति है मून लाइट उजाली रात, और तीसरी स्थिति है स्टार लाइट, तारे अंधेरी रात को चमकते हैं। तो देखिए, इनटू द स्टारलाइट यानी काली रात में, अंधेरी रात में जब स्टार्स ट्विंकल, तारे टिमटिमाते हैं, अंधेरी रात में जब तारे टिमटिमाते हैं, तो a fountain seems rushing in spray. एक फव्वारा ऐसा दिखता है जैसे कि ऊपर नीचे गति करता हुआ भाग रहा हो। रस मीन्स रन, स्प्रे मीन्स something that rises and falls, oscillating motion you can say. तो तारों की रोशनी में यह ऊपर नीचे करता हुआ, रश करता हुआ दिखाई देता है, भागता हुआ दिखाई देता है। And a fountain is happy at midnight and happy by day. Means a fountain is ever happy. फव्वारा हमेशा खुश रहता है, whether it is night or it is day. चाहे वो रात हो, चाहे वो दिन हो, it is happy in both the situations. दोनों स्थितियों में यह खुश रहता है। means a fountain is ever happy. It is happy at night, it is happy during the day. तो तीन कंडीशंस आपने देखी। ड्यूरिंग द डे it is full of light,
leaps and flickers starting from the morning up to late in the night. During the moonlight, it is whiter than snow and waves like flowers when the winds blow. पवनों के चलने पर फूलों की तरह हिलता है. During the starlight, when the night is dark, the stars twinkle. जब रात अंधेरी होती है तो सितारे टिमटिमाते हैं. And a fountain seems rushing in spray during the starlight. और कोई भी फवारा स्प्रे की तरह जैसे छिड़काव किसी चीज का किया जाता है और उसमें जो मोशन आता है, जो गति आती है, उसी तरह से फवारा रस करता है. And it is ever happy. Whether it is night or it is day, a fountain is ever happy. चाहे रात हो चाहे दिन हो, फवारा हमेशा खुश होता है. Let's see the next. Ever in motion, blithesome and cheery, still climbing heavenward, never aweary. Ever in motion. A fountain is ever in motion. Dear guys, a fountain is ever in motion. कोई फवारा हमेशा गतिमान रहता है. फवारा हमेशा गतिमान रहता है, गतिशील रहता है, उसमें हमेशा मोशन होता है. Blithesome and cheery. Blithesome and cheery. Blithesome का मतलब होता है प्रसन्न मुद्रा में. cheery का मतलब होता है प्रसन्न मुद्रा में, यानी it is ever happy. Still climbing heavenward, never aweary. Still continuously, लगातार क्लाइंबिंग चढ़ते रहता है, आरोहण करते रहता है, ऊपर चलता रहता है. heavenward स्वर्ग की ओर अर्थात अपवर्ड, ऊपर की ओर. It is supposed that heaven is somewhere up. तो heavenward, upward, ऊपर की ओर. A fountain is ever in motion. कोई भी फव्वारा हमेशा गतिशील रहता है. It is ever blithesome and cheery, means a fountain is ever happy. फव्वारा हमेशा प्रसन्न चित्त रहता है, ब्लूम करते रहता है. Still climbing heavenward, never aweary. It continuously climbs upward. यह लगातार ऊपर की ओर चढ़ते रहता है. यह लगातार ऊपर की ओर चढ़ते रहता है. And even climbing heavenward, it's never aweary. ऊपर की ओर चढ़ने के बाद भी यह कभी थकता नहीं है. इसे थकान का अनुभव नहीं होता है. It never finds itself exhausted. इसे ऐसा नहीं लगता कि यह कभी भी थक गया है. तो कहने का अभिप्राय यह है कि कोई फव्वारा हमेशा गतिशील रहता है, कोई फव्वारा हमेशा प्रसन्न रहता है, फव्वारा हमेशा ऊपर की ओर गति करते रहता है और फव्वारा कभी भी थकता नहीं है. तो
let's see the other stanzas. Dear guys, the next stanza is glad of all weathers is still seeming best, upward and downward motion thy rest. Glad of all weathers. A fountain is glad in every weather. मौसम कोई सा भी हो, हर मौसम में इट इज ग्लैड, फवारा खुश रहता है। तो सभी ऋतुओं में फवारा खुश रहता है। स्टिल सीमिंग बेस्ट, स्टिल मीन्स कंटिन्यूअसली, लगातार। इट कंटिन्यूअसली सीम्स बेस्ट, यह सतत सर्वोत्तम प्रतीत होता है, यह लगातार सबसे अच्छा दिखाई देता है। तो फवारा सभी ऋतुओं में प्रसन्न रहता है, लगातार अनवरत सतत सर्वोत्तम प्रतीत होता है। अपवर्ड एंड डाउनवर्ड मोशन, अपवर्ड ऊपर की ओर गति करना, डाउनवर्ड मोशन नीचे की ओर गति करना, यानी ऊपर की ओर गति करते रहना और नीचे की ओर गति करते रहना। इट इज दाई रेस्ट, यही तुम्हारा विश्राम है। इनफैक्ट ए फाउंटेन नेवर गेट्स टाइम टू रेस्ट, वास्तव में फवारे को कभी आराम करने का समय नहीं प्राप्त होता है। तो गोइंग अप एंड कमिंग डाउन इज द रेस्ट ऑफ ए फाउंटेन। तो किसी फवारे के विश्राम करने का समय क्या है? ऊपर की ओर जाना, नीचे की ओर आना, ऊपर की ओर जाना, नीचे की ओर आना। लगातार सतत यही प्रक्रिया फाउंटेन करता रहता है और यही उसकी एक्टिविटी है और यही उसका रेस्टिंग टाइम भी है। तो कहने का अभिप्राय यह है कि फवारा सभी ऋतुओं में खुश रहता है, लगातार सर्वोत्तम प्रतीत होता है, ऊपर और नीचे की गति करते रहना ये फवारे का स्वभाव है। उसके पास वैसे तो विश्राम करने का समय नहीं होता, लेकिन इसकी ऊपर और नीचे जाने की गति ही उसका विश्राम है। तो लेट्स सी द नेक्स्ट। Full of nature, nothing can tame, changed every moment, ever the same. A fountain is full of nature. A fountain is full of natural energy. फवारा प्राकृतिक ऊर्जा से ओतप्रोत होता है। प्राकृतिक फवारा प्राकृतिक ऊर्जा से ओतप्रोत होता है, प्राकृतिक ऊर्जा से भरा होता है। नथिंग कैन टेम, नथिंग कैन डोमेस्टिकेट इट, नन कैन ओन इट। कोई इस पर अपना स्वामित्व तो नहीं स्थापित कर सकता, कोई इसको डोमेस्टिकेट नहीं कर सकता, कोई इसको पाल नहीं सकता है, बिकॉज इट्स नेचुरल। चूंकि ये प्राकृतिक होता है, प्रकृति प्रदत्त होता है, इसलिए इस पर किसी का एकाधिकार नहीं हो सकता। चेंज्ड एवरी मोमेंट, एवर द सेम, ऑल्दो इट चेंजेस एवरी मोमेंट, since it is in motion, its situation is always changing. चूंकि यह गति में होता है
इसलिए हर समय ये परिवर्तित होते रहता है। इवन देन इट इज ऑलवेज द सेम, यह हमेशा वैसे का वैसा दिखाई देता है। गोइंग अप कमिंग डाउन, गोइंग अप कमिंग डाउन, गोइंग अप कमिंग डाउन। हर मोमेंट पे ये बदल चेंज होता है, लेकिन हमेशा वैसे का वैसे ही दिखता है, लगता है कि ये अपरिवर्तित है। तो लेट्स सी द नेक्स्ट। Ceaseless aspiring, ceaseless content, darkness and sunshine, thy element. Ceaseless aspiring. Ceaseless का मतलब है न बंद होने वाला, न बंद होने वाला, न समाप्त होने वाला का मतलब है सतत चलने वाला। तो ceaseless का मतलब है कंटिन्यूअस। एस्पायरिंग प्रेरणादायी, ऊपर उठने की प्रेरणा देता है। तो कोई फव्वारा सतत ऊपर उठने की प्रेरणा देता है। सीजलेस कंटेंट, सतत संतुष्ट रहता है। कोई भी फव्वारा हमेशा सतत लगातार ऊपर उठने की प्रेरणा देता है और यह लगातार संतुष्ट रहता है। डार्कनेस एंड सनशाइन मेक नो डिफरेंस टू इट बिकॉज दे आर इट्स एलिमेंट। चाहे अंधेरा हो या उजाला हो, इससे फव्वारे को कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि डार्कनेस और सनशाइन तो इसके एलिमेंट यानी तत्व हैं। तो डार्कनेस एंड सनशाइन मेक नो डिफरेंस टू ए फाउंटेन एंड इट कंटिन्यूअसली एस्पायर्स एंड it is continuously satisfied। तो ये सदैव हमें ऊपर उठने की प्रेरणा देता है, ये सदैव संतुष्ट रहता है। अंधेरे और उजाले से इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अंधेरा और उजाला तो इसके स्वाभाविक गुण हो गए हैं। अंधेरे में काम करना और उजाले में काम करना इसके स्वाभाविक गुण हो गए हैं। नाउ we are going to the concluding stanza। तो guys see, glorious fountain, let my heart be fresh, changeful, constant, upward like thee। देखिए, the poet wishes that his heart should be like a glorious fountain। कभी अभिलाषा करता है, कभी इच्छा करता है कि उसका हृदय भी गौरवशाली फव्वारे की तरह हो जाए। These are the concluding lines। ये अंतिम पंक्तियां हैं। इन पंक्तियों में कवि इच्छा करता है कि हिज हार्ट शुड बी ग्लोरियस फाउंटेन, उसका हृदय भी गौरवशाली फव्वारे की तरह होना चाहिए। यानी कैसा होना चाहिए? फ्रेश। द पोएट विशेस दैट his heart should be as fresh as of a fountain। कवि इच्छा करता है कि उसका हृदय भी एक फव्वारे के हृदय की तरह तरोताजा होना चाहिए। चेंजफुल, फुल ऑफ चेंज,
फव्वारे की सिचुएशन हमेशा परिवर्तित होती रहती है, वो हमेशा गति में रहता है। इसलिए पोएट विशेष दैट हिज हार्ट शुड बी चेंजफुल एज ऑफ ए फाउंटेन। इसलिए कवि इच्छा करता है कि उसका हृदय भी फव्वारे की तरह परिवर्तनशील होना चाहिए, कांस्टेंट, स्थिर। फव्वारा गति करते हुए भी स्थिर प्रतीत होता है, उसी तरह से कवि इच्छा करता है कि उसका हृदय भी फव्वारे की तरह स्थिर होना चाहिए। अपवर्ड लाइक दी, तुम्हारी तरह ऊपर की ओर। फव्वारा हमेशा ऊपर की ओर गति करता है, ऊपर चढ़ते रहता है। एंड द पोएट विशेस दैट हिज हार्ट शुड आल्सो बी अपवर्ड एज द हार्ट ऑफ ए फाउंटेन। तो कवि इच्छा करता है कि उसका हृदय भी एक फव्वारे के हृदय की तरह हमेशा ऊपर उठने की चेष्टा करता रहे। तो डियर गाइस, होप you must have enjoyed this poem. Watch this video from top to top. Thanks for watching. Bye.